उत्तरी भारत के कई हिस्सों में बारिश का कहर लगातार जारी है। खासकर जम्मू कश्मीर में बारिश ते हड़੍ਹ ने इस कदर कहर वरताया है कि इत्थे मरण वालों की गिनती 88 तक पहुँच गई है। यह हड़੍ਹ पिछले 6 दहाकियां में सब तो ज़्यादा भयानक है। 88 विचों 68 लोगों की मौत सिर्फ कल ही हुई है। इन्हां 68 विचों 64 लोगों की मौत सिर्फ जम्मू में ही ਵੱਖ-ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ते हुई है, जबकि कश्मीर में 4 जणिਆਂ ਨੂੰ जान गवानी पई। हालात ये ने कि जम्मू कश्मीर में एक अंदाजे के मुताबिक 300 तो ज़्यादा पिंड हड़੍ਹ नाल प्रभावित हुए हैं। कई इलाकों नालों सड़की संपर्क टुट चुका है। चनाब ते झेलम समेत लगभग सारिया ही नदियां खतरे के निशान तो उपर वग रही ने। बिजली पानी समेत बुनियादी ढांचे को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। फौज ते पुलिस ने पूरी तरह नाल मोर्चा संभाल लिया है। हड़੍ਹ नाल प्रभावित लोगों को सुरक्षित थावां ते पहुंचाया जा रहा है। इकल्ले अखनूर इलाके तो ही 30 पिंडां दे 3000 तो ज़्यादा लोगों को सुरक्षा थावां ते पहुंचाया जा रहा है। देखो कितना पानी है यहाँ, सब लोगों को मुश्किलात है, दुकानदारों को मुश्किलात है, हम मुलाजिमों को मुश्किलात है, हम अंदर नहीं जा सकते हैं। हम भी क्या कर सकते हैं, ये तो रब का कहर है। हर जगह यही सूरत हाल है, अस्पतालों में है यही सूरत हाल, दफ्तरों में है, घर वालों में है ही, हर एक जगह यही सूरत हाल है इस वक्त। बारिश भी अल्लाह ताला की एक रहमत है और हम है इस वक्त अल्लाह ताला से ये दुआ करने, ए अल्लाह ये बारिश भी आपकी नेमत है, अब इसको आप धूप की शक्ल में बदल दें। हर मुमकिन इक़दाम उठाने चाहें, जिसके बारे में हम हर एक से गुजारिश करते हैं, जो जहाँ तक मदद कर सकता है वो वहाँ तक मदद कर सके। खबरां दी दुनिया विच आओ, साडे नाल कदे भी किते भी जुड़ो। आपां मिलांगे फेसबुक ते, असीं दिखांगे यूट्यूब ते, सानू फॉलो करो ट्विटर ते। खबरां नाल जुड़े रहो दिन रात।